व्हाट्सअप गाइज, मैं हूँ ट्रैकर जीत और आज हम फिर से एक नए सफ़र पे निकले। और मतलब मैं सुबह सुबह सोचा था कि जाना कहाँ है हमने, मतलब कहाँ जाए आज ब्लॉगिंग के लिए। फिर मुझे याद आया कि हम कॉलेज टाइम पे ना बंक मार के ना ऐसे एकदम ऐसा रोड पे आ जाते थे, बाइक लेके फ़ोटो शूट करते थे। तो आज हम हमारी सीक्रेट प्लेस पे जाने वाले हैं। एक तो है उस सीक्रेट प्लेस का नाम नहीं बताऊँगा, और सेकेंड स्पॉट है अपना भाटसा डैम। तो भाटसा डैम मतलब बहुत अमेजिंग है। तो आज हम जाएंगे भाटसा डैम। और ये मेरे बेस्ट फ्रेंड अभिजीत यादव का घर, जहाँ हमारी फ्रेंडशिप की शुरुआत एक दूसरे को केटी के पेपर में चीट पास करने से हुई थी और एंड ईयर आते आते तक बोलते ना कॉलेज में टॉप करने तक हुई। इसी घर पे बैठ के हम महीना एक महीना पढ़ाई करते थे और कुछ इस तरह हम दो पागल ने ड्रॉपर से टॉपर बनने का सफ़र पूरा कर दिया। अपना भाई एक कितना 8 महीना हुआ कि 1 साल हो गया? कितना टाइम हुआ? लास्ट टाइम कब मिला था? देखो अभी मैं आ गया है मेरा कॉलेज का एकदम जिगरी दोस्त। हम दोनों ने साथ में केटी का भी पेपर लिखा है, बंक भी मारा है और आइटम भी पटाई है। हाय। और कॉलेज से छूट के मैं यहीं पड़ा रहता था झूले पे। बहुत मज़ा आता था, एकदम सब मेमोरी एकदम बोलते हैं ना रिवाइंड हो गई मेरी। बहुत अच्छा लगा अभी को एंड अंकल आंटी को मिलके, और चाय पी के हमने अपनी सफ़र की शुरुआत फिर से कर दी। अब हम हैं मुंबई नासिक हाईवे पे और यहाँ से अभी हम जा रहे हैं अपने सीक्रेट प्लेस पे। और हमने भाटसा डैम कैंसिल कर दिया अभी को धूप इतनी तेज़ हो गई थी कि वहाँ जाना पॉसिबल ही नहीं था।
नज़ारा कैसा दिख रहा है। जो वहाँ वो दिख रहा है ना, वो वाला पहाड़ बादलों में, वो है माउली फोर्ट। और ये है माउली कैनल बोलते हैं इसको, मतलब माउली डैम से या रिवर से जो भी पानी आता है ना, यहाँ सब कलेक्ट हो जाता है माउंटेन से। क्या ऑसम जगह है। गाइज आप सब सोच रहे रहेंगे कि मैं उस सीक्रेट प्लेस का लोकेशन क्यों नहीं रिवील कर रहा था, बिकॉज आजकल के यंग लोग कोई अच्छी प्लेस देखी नहीं कि भाई ड्रिंक करो, वहाँ पिकनिक स्पॉट बना के पूरा वहाँ ही कच्चा करके आ जाते हैं और नेचर की प्लेस को पूरा ख़राब करते हैं। इसलिए मैं ना मतलब बोला कोई अच्छी लोकेशन को मतलब हाइड ही करना एकदम सही रहता है।